हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों, आज की अपनी वीडियो है ये ट्रैक एम्पलीफायर पे, और मैं आज इसके रिगार्डिंग आज वीडियो बना रहा हूँ और मैं इसके बारे में कुछ आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ। और दोस्तों, मैंने पहले भी इसका वीडियो बनाया हुआ था। ये ट्रैक वाला दूसरा एम्पलीफायर था मेरे पास, और ये मेरा दूसरा एम्पलीफायर है, न्यू एम्पलीफायर है दोस्तों। ये पहले वाला एम्पलीफायर नहीं है। आप चाहो तो मेरे चैनल पर जाके उसकी भी वीडियो आप देख सकते हो। और ये मैं नया वीडियो में फिर शूट कर रहा हूँ, और मैं इसका आपको इंटरनल पार्ट दिखाऊंगा सारा, कि इसमें कौन कौन सा पार्ट यूज़ हुआ है। और दोस्तों, इसमें साउंड टेस्ट भी आपको मैं दूंगा इसकी, कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। और काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी दोस्तों इसकी है, क्योंकि दोस्तों मेरे पास साउंड किंग एम्पलीफायर भी है और ये भी एम्पलीफायर मेरा है दोस्तों। दोनों ही एम्पलीफायर बहुत ही बेस्ट है अपनी जगह पे। और दोस्तों, ये अपना लुधियाने में मिलता है, ये लुधियाना पंजाब में बनता है। तो वो सब जानकारी दोस्तों मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि कहाँ से आप इसको ले सकते हो। फ़िलहाल मैं आपको इसका मैं रिव्यू दे रहा हूँ, इसका सारा पार्ट बताऊंगा कौन कौन सा यूज़ किया है। सबसे पहले आप दोस्तों देखिए इसका फ्रंट, कितना अच्छा फ्रंट इसका यूज़ किया है। ये बैलेंस है दोस्तों, और ट्रेबल है, ये बास है, और ये मैन वॉल्यूम है दोस्तों। और ये यहाँ पे सुपर बास के लिए स्विच दिया हुआ है, और यहाँ पे एक अपना वोकल के लिए दिया हुआ है, प्रिंसेस के लिए वोकल, इससे वोकल हाई हो जाता है दोस्तों। और यहाँ पे स्पीकर का कनेक्टर दिया है इसे ऑफ ऑन करने के लिए। और ये अपना पावर ऑन ऑफ के लिए है दोस्तों। और एक यहाँ पे सेलेक्टर दिया हुआ है, आप RCA कनेक्ट करोगे जब, तो इसमें इसको ऐसे घुमाने पे सेलेक्टर सेलेक्ट हो जाएगा, और यहाँ से ऑफ भी हो जाता है दोस्तों। मैं इसको USB पे कर देता हूँ, ये देखिए। और मैं आपको इंटरनल पार्ट दिखाता हूँ। देखिए इसमें कौन कौन सा पार्ट यूज़ हुआ है। देखिए दोस्तों, मैं आपको क्लोज लुक दिखाता हूँ इसका, कितना ही बेहतरीन क्वालिटी का लगा हुआ है। आप देखिए कितना अच्छा यूज़ हुआ है। इसमें TTC 2AC 5200 और 1943 यूज़ हुआ है दोस्तों। और सामने में ये आप रिले देख सकते हो। ये रिले जो है अपना ऑन ऑफ के लिए है, फ़ैन को ऑन ऑफ करता है। ये हीट होने पे ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है, तो ये उसके लिए है दोस्तों। और जब हीट से कूल हो जाएगा उसके बाद दोस्तों ये अपने आप बंद हो जाता है। और इसमें 4 कंडेंसर दिया हुआ है, 4, और 6 एम्पेयर का डायोड लगा हुआ है दोस्तों। और ये देखिए ट्रांसफार्मर, ये देखिए दोस्तों, इसमें दोस्तों 30 4 एम्पेयर का ट्रांसफार्मर यूज़ हुआ है। मैं आपको इसका बास ट्रेबल दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, बास ट्रेबल 4 ट्रांजिस्टर में बास ट्रेबल बना है। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का बोर्ड दोस्तों इसमें यूज़ हुआ है, आप देख सकते हो। और मैं आपको इसका बैक दिखाता हूँ दोस्तों। इसका 2 मिनट दोस्तों, मैं आपको बैक दिखाता हूँ इसका। मैं इसका बैक दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों इसका बैक, ये मैंने बनाना कनेक्टर जुगाड़ करके मैंने इसमें फ़िक्स किया हुआ है। और इसका ये देखिए फ़ैन और RCA इनपुट और आउट। तो दोस्तों आप इसका साउंड टेस्ट सुनिए और सुन के मुझे बताइए। We will cry.
दोस्तों आपने इसका साउंड टेस्ट सुन लिया और सुन के मुझे कमेंट आप कीजिए कि बताइए इसका साउंड टेस्ट आपको कैसा लगा। कोई भी आपको सुझाव हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिए दोस्तों। और दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।